तो एक कविता थी कि एक प्रेमी अपनी प्रेमिका को निहारते हुए कहता है कि यूँ तो कई होंगे उसे निहारने वाले, यूँ तो कई होंगे उसे निहारने वाले, पर मैं निहारता हूँ बस उसकी सादगी को, उसकी कभी ख़त्म ना होने वाली बातें और उसकी बात ना सुनने वाली नाराज़गी को। न जाने क्यों लोग ढूंढते चांद आसमान में है, मुझे तो मेरा चांद उसकी आँखों में नज़र आता है। एक दफ़ा वो निगाहें मिला लेती है ना अगर, तो मेरा दिल बावरों की तरह धड़कने लग जाता है। बंजारा सा हूँ मैं, ना कोई आसरा है जिसका, बस जी रहा हूँ क्योंकि हाथ थामना है उसका। वो कहती है कि वो अजीब है, वो कहती है कि वो अजीब है, पर उसे कौन बताए कि वो अजीब नहीं, वो सबसे अलग है। उसे भीड़ नहीं पसंद, उसे शांति रास आती है, उसे हीरा मोती नहीं पसंद, उसके हाथ से कांच की चूड़ियों की आवाज़ आती है। हर सुबह वो जुल्फ़ों को जब सुखाती है, आंगन में दौड़कर अपने घुंघरू की आवाज़ से मुझे जगाती है, अपने हाथों से मुझे खिलाती है, मेरे सुख मेरे दुख मेरे हर लम्हे में वो साथ निभाती है बहुत समझदार, पर मेरे सामने बच्ची बन जाती है। यूँ तो उठा ले मुझे भी वो, पर मुझसे ही सारे डब्बे खुलवाती है। उसे उपहार लेना नहीं पसंद, पर मेरे लिए आसमान भी ले आना चाहती है। उसे उपहार लेना नहीं पसंद, पर मेरे लिए आसमान भी ले आना चाहती है। उलझनों में फंसकर भी मुझे एक भी बात न बताती है, क्योंकि मेरे माथे पर एक सिकन भी वो बर्दाश्त न कर पाती है। जब मैं मायूस होता हूँ तो मुझे समझाती है, अपने हाथों से मेरा सर सहलाती है। मैं शायद राम कभी ना बन पाऊँ, पर वो सीता सा धर्म निभाती है। हर शिकन बर्दाश्त करती है, पर सती की तरह मेरा अपमान न सह पाती है। कृष्ण ना बन पाऊँ कभी मैं, पर वो राधा सा प्रेम दिखाती है। वो कभी नाराज़ नहीं होती, वो कभी नाराज़ नहीं होती, उसकी नाराज़गी मेरी नींदें ले जाती है। प्रेम का सच्चा वो अर्थ है, अब उसके बिना जीवन मेरा व्यर्थ है। मैं कांटों सा बना वो फूलों की पंखुड़ियाँ है, मैं सख्त कड़ा पहाड़ हूँ, वो कलकल बहती नदियाँ हैं। मैं सूरज सबको जलाता हूँ, उसकी चांद सी शीतल अखियाँ हैं। मैं अगर हूँ उसका हमसफ़र तो वो भी मेरी दुनिया है। उसे शब्दों में ना पिरोना बहुत मुश्किल है, देवी सा नरम उसका दिल है। शायद कोई कलम उसे लिख भी ना पाए, मैं गुस्ताखी कर रहा हूँ उसे बयां करने की, पर क्योंकि ये मेरी कल्पना ही है, क्योंकि ऐसे शब्द बने ही नहीं जो उसे बयां कर पाए। अब थोड़ा सा निहारने या प्रेम के ऊपर बात हो गई है, तो अब जो सुनाने वाली हूँ मैं उसमें है कि अगर हम बिछड़ गए, तो ऐसा हुआ कि हमारा साथ कभी छूट गया, तो उसके पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूँगी आप लोगों से कि मेरे इसमें लाइन है, तो होठों पर मुस्कान रखना। तो जब मैं एक बार बोलूँगी ना, आप दोबारा से एक बार बोलना मेरे साथ, तो होठों पे मुस्कान रखना। एक बार मुस्कुरा दीजिए प्लीज़। तो था कि कभी रिश्ता टूट जाए, कल अगर हम बिछड़ कर बिखर जाएं, तो हमारे खुशियों भरे पलों को याद रखना। हमारी मोहब्बत तो अधूरी रह गई, हमारी मोहब्बत तो अधूरी रह गई, पर हो सके तो हमारे वादे याद रखना। कभी मुझ में तुम, कभी तुझ में मैं बसता था, कितना प्यारा हमारा ये रिश्ता था, ये बातें याद रखना। और अगर किसी अनजान मोड़ पर हमारी मुलाकात हो जाए, तो होठों पर मुस्कान रखना, तो होठों पर मुस्कान रखना। शायद हम मिले कभी ना, शायद अब हमारी कभी ना बात हो सकता हो आज साथ हो कल ना साथ हो। आज मुलाकात हो रही है, क्या पता कल ना हो। हमारी मोहब्बत तो अधूरी रह गई, पर हो सके तो हमारी कहानी याद रखना। और अगर हम किसी अनजान रास्ते पे मिल जाए, तो होठों पर मुस्कान रखना, तो होठों पर मुस्कान रखना। और अगर तुम चाहो किसी और का होना, तो मुझे बता देना। ये गम तो सह पाऊंगा नहीं, पर तुम्हारी खुशी के लिए तुम्हें खुद छोड़ के आऊँगा। वो सारे लम्हे जो हमने साथ बिताए थे सब भूल जाऊंगा, बस मैं तुम्हें ना कभी भूल पाऊंगा। मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत थी तुम, इसकी दास्तानें सुनाऊंगा। और अगर कभी उस मोड़ से गुजरना जहां हम अलग हुए थे, तो मैं उसी मोड़ के एक किनारे पर तुम्हें फ़कीर बना बैठा मिल जाऊंगा। हमारी गुर्बत तो अधूरी रह गई, पर हो सके तो हमारे एहसास याद रखना। और अगर हम किसी मोड़ पर मिल जाएं, तो होठों पर मुस्कान रखना, तो होठों पर मुस्कान रखना। मैं दुनियादारी नहीं जानता, पैसे से शायर जो हूँ, मैं ये झूठी यारी नहीं जानता, तुम्हारे इश्क में मायल जो हूँ। मैं चांद तारे तो ला सकता नहीं, जेब में तुम्हारी तस्वीर के अलावा कुछ रखता नहीं। एक दिन लिखे थे कुछ नज़्म तुम पर भी, जो तुम्हें कहाँ सुना पाऊँगा मैं, तेरे जाने के बाद तो कहाँ ही लिख पाऊँगा मैं। हमारी चाहत तो अधूरी रह गई, पर हो सके तो ये नज़्म याद रखना। अपने पास मेरी वो किताब रखना, और उस किताब के बीच में ना मेरा दिया हुआ गुलाब रखना। और अगर हम किसी मोड़ पर मिल जाए, तो होठों पर मुस्कान रखना, तो होठों पर मुस्कान। और एंड आई वॉन्ट टू एंड विथ एक कहानी है छोटी सी,
जो मेरी शुरुआत यहीं से हुई थी। मैंने पहली बार इसको सुनाया था तो लिखा था कि मैं एक मिडिल क्लास लड़का क्या कहना चाहेगा जब स्टेटस में फ़र्क आ जाता है। तो कहता है कि मैं आसमान सा शांत, तुम हलचल करती पंछी प्रिय। मैं आसमान सा शांत, तुम हलचल करती पंछी प्रिय। मेरा जीवन है आसान क्योंकि तुम हो इतनी अच्छी प्रिय। पर्वत सा मैं सक, तुम सरोवर सी सजल प्रिय। मैं बेसुरा सा राग हूँ, तुम गालिब की गजल प्रिय। मैं बंजर सा भू हूँ, तुम उस पे बरसती पानी प्रिय। मैं जहाँ का रंग हूँ, तुम वहाँ की रानी प्रिय। ऐसे में कैसे पूरी होगी अपनी कहानी पे। थैंक यू सो मच।